वेलकम बैक टू द चैनल एवरीवन। आज है 16 नवंबर और यहाँ पे आए हैं हम नारायण भैया के फार्म हाउस पे। यहाँ पे रखी हुई है थ्रेशर, उसको लेके जा रहे हैं दूसरे खेत में। तो पापा चला के लेके जाएंगे, तो मैं उनको ड्रॉप करने के लिए आया था। तो चलो दिखाता हूँ। क्या शानदार खुशबू आ रही है इसमें से, खुशबू बहुत शानदार आ रही है इसमें से। पटरी कहाँ गई?
थ्रेसर जा रही है आगे आगे और मैं चल रहा हूँ पीछे पीछे, और बहुत सारी धूल उड़ रही है, उसमें भूसा उड़ रहा है, कतारी है, लेकिन रोड भी इतनी अच्छी नहीं कि मैं ओवरटेक कर पाऊँ, थोड़ा दूर ही चल रहा हूँ। मैं आया हूँ अभी वापस थ्रेसर पे जहाँ पे छोड़ के गया था, क्योंकि प्रमोद भाई का फ़ोन आया था और हार्वेस्टर चल रहा है, वहाँ पे एक ट्रॉली की और आवश्यकता, और अपने पास एक ही ट्रॉली बची है अभी, तो पापा से पूछने के लिए आया हूँ, है ना। चालू दूसरी 50 में